मलाकी पहला बाब खुदावंत की तरफ से मलाकी की मार्फत इसराइल के लिए बारे नबूवत. खुदावंत फरमाता है मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तो भी तुम कहते हो तूने किस बात में हमसे मोहब्बत जाहिर की खुदावंत फरमाता है क्या इसाऊ याकूब का भाई ना था लेकिन मैंने याकूब से मोहब्बत रखी और ईस्ऊ से अदावत रखी और उसके पहाड़ों को वीरान किया और उसकी मेरास बियाबान के गीदड़ों को दी अगर अदूम कहे हम बर्बाद तो हुए पर वीरान जगहों को फिर आकर तामीर करेंगे तो रब्बल अफवाज फरमाता है अगरचे वो तामीर करें पर मैं ढाऊंगा और लोग उनका ये नाम रखेंगे शरारत का मुल्क वो लोग जिन पर हमेशा खुदावंत का कहर है और तुम्हारी आंखें देखेंगी और तुम कहोगे कि खुदावंत की तमजीद इसराइल की हदूद से आगे तक हो रबल अफवाज तुमको फरमाता है ए मेरे नाम की तहकीर करने वाले काहिनों बेटा अपने बाप की और नौकर अपने आका की ताजीम करता है बस अगर मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत कहां है और अगर आका हूं तो मेरा खौफ कहां है पर तुम कहते हो हमने किस बात में तेरे नाम की तहकीर की तुम मेरे मजबा पर नापाक रोटी गुजरानते हो और कहते हो कि हमने किस बात में तेरी तोहिन की इसी में जो कहते हो खुदावन की मेज हकीर है जब तुम अंधे की कुर्बानी करते हो तो कुछ बुराई नहीं और जब लंगड़े और बीमार को गुजरानते हो तो कुछ नुकसान नहीं अब यही अपने हाकिम की नजर कर क्या वो तुझसे खुश होगा और तू उसका मंजूर नजर होगा रबल अफवाज फरमाता है अब जरा खुदा को मनाओ ताकि वो हम पर रहम फरमाए तुम्हारे ही हाथों ने ये गुजराना है क्या तुम उसके मंजूर नजर होगे? रबल अफवाज फरमाता है काश के तुम में कोई ऐसा होता जो दरवाजा बंद करता और तुम मेरे मजबा पर अबस आग ना जलाते रबल अफवाज फरमाता है मैं तुमसे खुश नहीं हूं और तुम्हारे हाथ का हदिया हर गिज कबूल ना करूंगा क्योंकि आफताब के तलू से गरूब तक कौमों में मेरे नाम की तमजीद होगी और हर जगह मेरे नाम पर बखूर जलाएंगे और पाक हदिये गुजरानेंगे क्योंकि कामों में मेरे नाम की तमजीद होगी रबल अफवाज फरमाता है लेकिन तुम इस बात में उसकी तोहिन करते हो कि तुम कहते हो खुदावन की मेज पर क्या है उस पर के हदीये बेहकीकत हैं और तुमने कहा यह कैसी जहमत है और उस पर नाक चढ़ाई रबल अफवाज फरमाता है फिर तुम लूट का माल और लंगड़े और बीमार जबीये लाए और इसी तरह के हदये गुजराने क्या मैं उनके क्या मैं इनको तुम्हारे हाथ से कबूल करूं खुदावंत फरमाता है लानत उस दगाबाज पर जिसके गल्ला में नर है पर खुदावंत के लिए ऐबदार जानवर को नजर मानकर गुजरानता है क्योंकि मैं शाह अजीम हूं और कौमों में मेरा नाम मुहिब है रब अफवाज फरमाता है मलाकी दूसरा बाब और अब ए कहनों तुम्हारे लिए ये हुक्म है रब अल अफवाज फरमाता है अगर तुम शिनवा ना होगे और मेरे नाम की तमजीद को मद्देनजर ना रखोगे तो मैं तुमको और तुम्हारी नेमतों को मलाउन करूंगा बल्कि इसलिए कि तुमने उसे मद्देनजर ना रखा मैं मलाउन कर चुका हूं देखो मैं तुम्हारे बाजू बेकार कर दूंगा और तुम्हारे मुंह पर नजासत, यानी तुम्हारी कुर्बानियों की नजासत फेंकूंगा और तुम उसी के साथ फेंक दिए जाओगे और तुम जान लोगे कि मैंने तुमको ये हुक्म इसलिए दिया है कि मेरा अहद लावी के साथ कायम रहे रबल अफवाज फरमाता है उसके साथ मेरा अहद जिंदगी और सलामती का था और मैंने उसे जिंदगी और सलामती इसलिए बख्शी कि वो डरता रहे चुनाचे वो मुझसे डरा और मेरे नाम से तरसान रहा सच्चाई की शरीयत उसके मुंह में थी और उसके लबों पर नाराजगी ना पाई गई वो मेरे हजूर सलामती और रास्ती से चलता रहा और वो बहुतों को बदी की राह से वापस लाया क्योंकि लाजिम है कि काहिन के लब मार्फत को महफूज रखें और लोग उसके मुंह से शराय मसाइल पूछें, क्योंकि वो रबल अफवाज का रसूल है पर तुम राह से मुनहरफ हो गए तुम शरीयत में बहुतों के लिए ठोकर का बायस हुए तुमने लावी के अहद को खराब किया रबल अफवाज फरमाता है बस मैंने तुमको सब लोगों की नजर में जलील और हकीर किया क्योंकि तुम मेरी राहों पर कायम न रहे बल्कि तुमने शराय मामलात में रूदारी की क्या हम सब का एक ही बाप नहीं क्या एक ही खुदा ने हम सब को पैदा नहीं किया फिर क्यों हम अपने भाइयों से बेवफाई करके अपने बाप दादा के अहद की बेहरमती करते हैं यहूदा ने बेवफाई की इसराइल और यरूशलेम में मकरू काम हुआ है यहूदा ने खुदावंद की कद्दूसियत को जो उसको अजीज थी बेहरमत किया और एक गैर मबूद की बेटी ब्याह लाया खुदावंद ऐसा करने वाले से जिंदा और जवाब दहिंदा और रबल अफवाज के हजूर कुरबानी गुजरानने वाले याकूब के खैमों से मुनकता कर देगा फिर तुम्हारे अमाल के सबब से खुदावंद के मसबा पर आहो नाला और आंसुओं की ऐसी कसरत है कि वो न तुम्हारे हदये को देखेगा और न तुम्हारे हाथ की नजर को खुशी से कबूल करेगा तो भी तुम कहते हो कि सबब क्या है सबब ये है कि खुदावन तेरे और तेरी जवानी की बीवी के दरमियान गवाह है तूने उससे बेवफाई की है अगरचे वो तेरी रफीक और मनकुहा बीवी है और क्या उसने एक ही को पैदा नहीं किया बावजूद के उसके पास और अरवा मौजूद थी फिर क्यों एक ही को पैदा किया इसलिए कि खुदा तर्स नस्ल पैदा हो बस तुम अपने नफ्स से खबरदार रहो और कोई अपनी जवानी की बीवी से बेवफाई ना करे क्योंकि खुदावंद इसराइल का खुदा फरमाता है मैं तलाक से बेजार हूं और उससे भी जो अपनी बीवी पर जुल्म करता है रब अफवाज फरमाता है इसलिए तुम अपने नफ्स से खबरदार रहो ताकि बेवफाई ना करो तुमने अपनी बातों से खुदावन को बेजार कर दिया तो भी तुम कहते हो किस बात में हमने उसे बेजार किया इसी में जो कहते हो कि हर शख्स जो बुराई करता है खुदावन की नजर में नेक है और वो उससे खुश है और ये कि अदल का खुदा कहाँ है मलाकी तीसरा बाब देखो मैं अपने रसूल को भेजूंगा और वो मेरे आगे रात दुरुस्त करेगा और खुदाबंद जिसके तुम तालिब हो नागेहान अपनी हैकल में आ मौजूद होगा हाँ अहद का रसूल जिसके तुम आरजूमंद हो आएगा रबल फरमाता है पर उसके आने के दिन की किसमेंताब है और जब उसका जहूर होगा तो कौन खड़ा रह सकेगा क्योंकि वो सुनार की आग और धोबी के साबुन की मानंद है और वो चांदी को ताने और पाक साफ करने वाले की मानिंद बैठेगा और बनी लावी को सोने और चांदी की मानंद पाक साफ करेगा ताकि वो रास्तबाजी से खुदावंत के हजूर हदीये गुजराने तब यहूदा और यरूशलेम का हदिया खुदावंत को पसंद आएगा जैसा अयाम कदीम और गुजश्ता जमाना में और मैं अदालत के लिए तुम्हारे नजदीक आऊंगा और जादूगरों और बदकारों और झूठी कसम खाने वालों के खिलाफ और उनके खिलाफ भी जो मजदूरों को मजदूरी नहीं देते और बेवाओं और यतीमों पर सितम करते और मुसाफिरों की हक तलफी करते हैं और मुझसे नहीं डरते मुस्तैद गवाह हूंगा रबल अफवाज फरमाता है क्योंकि मैं खुदाबंद ला तब्दील हूं इसीलिए ए बनी याकूब तुम नेस्त नहीं हुए तुम अपने बाप दादा के अयाम से मेरे आयन से मुनहरिफ रहे और उनको नहीं माना तुम मेरी तरफ रजू हो तो मैं तुम्हारी तरफ रजू हूंगा रब अल अफवाज फरमाता है लेकिन तुम कहते हो कि हम किस बात में रजू हूँ क्या कोई आदमी खुदा को ठगेगा पर तुम मुझको ठगते हो और कहते हो हमने किस बात में तुझे ठगा दकी और हदिया में बस तुम सख्त मालूम हुए क्योंकि तुमने बल्कि तमाम कौम ने मुझे ठगा पूरी दी जखीरा खाना में लाओ ताकि मेरे घर में खुराक हो और इसी से मेरा इम्तिहान करो रबाज फरमाता है कि मैं तुम पर आसमान के दरीचों को खोलकर बरकत बरसाता हूं कि नहीं यहाँ तक कि तुम्हारे पास उसके लिए जगह न रहे और मैं तुम्हारी खातर टिड्डी को डांटूंगा और वो तुम्हारी जमीन के हासिल को बर्बाद न करेगी और तुम्हारे ताकिस्तानों का फल कच्चा न झड़ जाएगा रब अल्फाज फरमाता है और सब कौमें तुमको मुबारक कहेंगी क्योंकि तुम दिलकुशाह मुमलकत हो गए रब अफवाज फरमाता है खुदावंत फरमाता है तुम्हारी बातें मेरे खिलाफ बहुत सख्त हैं, तो भी तुम कहते हो हमने तेरी मुखालिफत में क्या कहा तुमने तो कहा खुदा की इबादत करना अबस है रब अफवाज के अहकाम पर अमल करना और उसके हजूर मातम करना ला हासिल है और अब हम मगरूरों को नेक वक्त कहते हैं शरीर बरोमंद होते हैं और खुदा को आजमाने पर भी रिहाई पाते हैं तब खुदा तरसों ने आपस में गुफ्तगु की और खुदावन ने मतवज होकर सुना और उनके लिए जो खुदावन से डरते और उसके नाम को याद करते थे उसके हजूर यादगार का दफ्तर लिखा गया रबल अफवाज फरमाता है उस रोज वो मेरे लोग बल्कि मेरी खास मिल्कियत होंगे और मैं उन पर ऐसा रहीम हूंगा जैसा बाप अपने खिदमत गुजार बेटे पर होता है तब तुम रुजू लाओगे और सादिक और शरीर में और खुदा की इबादत करने वाले और ना करने वाले में इम्तियाज करोगे मलखाए चैप्टर फोर मलाकी चौथा बाब। क्योंकि देखो वो दिन आता है जो भट्टी की मानिंद सोजान होगा तब सब मगरूर और बदकिरदार भूसे की मानिंद होंगे और वो दिन उनको ऐसा जलाएगा कि शाख बुन कुछ ना छोड़ेगा रब अफवाज फरमाता है लेकिन तुम पर जो मेरे नाम की ताजीम करते हो आफ्ताब सदाकत ताले होगा और उसकी किरणों में शिफा होगी और तुम गाओ खाना के बछड़ों की तरह कूदो फांदोगे और तुम शरीरों को पामाल करोगे क्योंकि उस रोज वो तुम्हारे पांव तले की राख होंगे रबाज फरमाता है तुम मेरे बंदा मूसा की शरीयत, यानी उन फराइज व अहकाम को जो मैंने हौरेब पर तमाम बनी इसराइल के लिए फरमाए याद रखो देखो खुदावन के बुजुर्ग और हौलनाक दिन के आने से पेशतर, मैं एलिया नबी को तुम्हारे पास भेजूंगा और वो बाप का दिल बेटे की तरफ और बेटे का बाप की तरफ माइल करेगा मुबादा मैं आऊं और जमीन को मालूम करूंगा